हेलो फ्रेंड्स, टेस्टी कुक में आपका स्वागत है। और आज हम बनाएंगे अपने किचन में ओट्स के साथ बनने वाली टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट। इस ब्रेकफास्ट को बनाने में केवल 5 मिनट लगते हैं। ओट्स अपने आप में ही 100% होल ग्रेन है, तो इसकी फाइबर वैल्यू काफ़ी हाई रहती है। जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं तो ओट्स से बनने वाली सारी ही रेसिपी उनके लिए परफेक्ट रहती हैं। हम आज बनाने वाले हैं मसाला ओट्स, जिसको हम बनाएंगे डिसैनो के ओट्स के साथ। और अगर आप कंपेयर करें तो डिसैनो के ओट्स का जो ग्रेन साइज है वो थोड़ा सा बड़ा है और इसका ओरिजिन है श्रीलंका, और इसको आप ऑनलाइन इजीली बाई कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं मसाला ओट्स को बनाना डिसैनो के ओट्स के साथ। और ये वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही टेस्टी कुक चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मसाला ओट्स बनाने के लिए हम कढ़ाई में डालेंगे लगभग 1 सर्विंग स्पून ऑयल और इसको हल्का गर्म होने देंगे और गैस की फ्लेम को हम फुल ही रखेंगे। ऑयल हल्का गर्म हो गया है तो हम डालेंगे इसमें हाफ टी स्पून राई, और राई को हम थोड़ा सा स्प्लटर होने देंगे। ये देखिए राई स्प्लटर होने लगी है। गैस की फ्लेम को अब हम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम सबसे पहले डालेंगे इसमें 10 से 12 करी पत्ते, 1 हरी मिर्च और लगभग 1 टेबलस्पून है ये अदरक। थोड़ा सा इनको हम चला लेंगे, थोड़ा सा इनको भून लेंगे। ये दोनों चीजें थोड़ी थोड़ी भून गई हैं, तो अब हम डालेंगे 1 मीडियम साइज प्याज। प्याज को हम यहाँ पर हल्का हल्का ट्रांसपेरेंट कर लेंगे और गैस की फ्लेम को भी अब हम फुल कर लेंगे। प्याज हल्के हल्के ट्रांसपेरेंट हो गए हैं, तो अब हम डालेंगे इसमें एक छोटा सा पीस शिमला मिर्ची का, गाजर और थोड़ी सी हमने इसमें बीन्स भी डाल दी हैं। क्योंकि अभी विंटर सीजन है तो इसमें बहुत सारी सब्जियां आती हैं, तो हमने यहाँ पर लगभग सभी सब्जियां ऐड कर दी हैं। और आप इसमें अपनी मनपसंद सब्जियां ऐड कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें बॉइल्ड मटर भी डाल देंगे, लगभग 2 टेबलस्पून उबली हुई मटर है। और इन सबको डालने के बाद हम इसको बस केवल 1 मिनट के लिए ही भून लेंगे। हमने यहाँ पर सभी सब्जियों को ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है, थोड़ा सा सब्जियों को हम यहाँ पर क्रंची रखेंगे। लगभग 1 मिनट हमने यहाँ पर सभी सब्जियों को भून लिया है। गैस की फ्लेम को हमने दोबारा से स्लो कर दिया है और अब हम इसके अंदर लगभग हाफ टी स्पून ये हल्दी पाउडर है और 1/4 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, ये ऑप्शनल है। 1 टीस्पून धनिया पाउडर और नमक डालेंगे हम यहाँ पर 1 टीस्पून और लगभग 1/4 टीस्पून हमने डाल दी है यहाँ पर चीनी। इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आपने देखा कि हमने इसमें केवल बेसिक मसाले यूज किए हुए, कोई भी एक्स्ट्रा मसाला हमने नहीं डाला है। ये ओट्स जो हैं बहुत ही ज्यादा हेल्दी बनेंगे। मसाला भी भुन गया है, तो अब हम इसमें डालेंगे 1 कप अपने डिसैनो के ओट्स डालकर हम इसको अच्छे से सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे और लगभग 1 मिनट के लिए हम इसको स्लो फ्लेम पर ही भून लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी और इसमें हम लगभग 2 कप पानी डाल देंगे। जिस कप से आपने ओट्स को मेजर किया है उसी कप से आपने पानी भी मेजर करना है। बस 2 कप पानी डालने के बाद इसको एक बार फिर से हम मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम को हम स्लो ही रहने देंगे। और अब हम इसको ढककर कुक करेंगे और इसको हमने ढककर जब तक कुक करना है जब तक कि हमारे जो ओट्स हैं वो अच्छी तरीके से कुक ना हो जाए और वाटर जो है, जो पानी है, वो अच्छे से एब्जॉर्ब ना हो जाए। 2 मिनट हो गए हैं, लिड को हटाकर देख लेते हैं और इसको एक बार चला लेते हैं। ये देखिए इसका पानी बहुत थोड़ा रह गया है, तो अब हम इसको खुला ही पका लेंगे। और ये देखिए कितने अच्छे भी बने हैं, कलरफुल बने हैं। तो ये देखिए हमारे मसाला ओट्स बनकर तैयार हो गए हैं। गैस को हमने बंद कर दिया है, पानी भी पूरी तरीके से एब्जॉर्ब हो गया है और ओट्स भी अच्छे से फूल गए हैं। और बिल्कुल लास्ट में हम इसके अंदर आधा नींबू का रस डाल देंगे और गैस को हमने बंद भी कर दिया है और इसको जल्दी से हम मिक्स कर लेंगे। नींबू का जो इसमें टेस्ट है वो बहुत बढ़िया आता है।
तो ये लीजिए, बनकर तैयार हो गए हमारे वेजिटेबल मसाला ओट्स, जिसको हमने डिसेनो के ओट्स से बनाकर तैयार किया है। और आप इसको जब भी सर्व करें तो हमेशा गरम गरम सर्व करें, और चाहे तो आप इसके साथ चटनी और केचप को भी सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और इजी टू कुक चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।